एक एसी था जो कूलिंग नहीं कर रहा था, तो इसका आके देखे तो आउटडोर मतलब फ़ैन चल रहा था और कंप्रेसर का आवाज़ नहीं आ रहा था। तो इसको खोल के चेक किए तो पता चला इसका थिम्बल जला हुआ है। और कोई टेक्नीशियन इसके पहले थिम्बल चेंज किया था, सही से नहीं किया था। अब इसको हम ये नया वाला थिम्बल लगा के इसको चालू करके देखते हैं। और इसको चालू किए तो फिर ये चालू हो गया, मस्त तरीके से चलने लगा। चलने के बाद पर चेक किए तो इसके पतला वाले पाइप पे आइस आ रहा था। तो ये कोई मतलब प्रॉब्लम नहीं है, किसी किसी एसी में ये आइस आके खुद ब खुद अपने से हट भी जाता है। तो इसको कुछ देर वेट कर लेते हैं। चालू करने के बाद वेट किए तो जैसा कि देखिए ये फिर से मतलब इसका आइस हट गया था और सिस्टम रनिंग नहीं है। इसका मतलब